Hello, dear children. How are you? I hope you all are fit and fine and safe. Okay, today we will start with English pre-primer book. Okay, so open your book and open the page number 22. Okay, page number 22. Read loudly and learn the sound. जोर से पढ़िए और इसमें से जो आवाज़ निकलती है उससे याद करिए. जैसे He is Min. Min is very thin. He has a pin. Pin falls into bin. इस वाले पैरा में आई एन का यूज़ हुआ है. ओके, आई ऑलरेडी टॉट यू इन प्रीवियस क्लास आई साउंड, है ना. मैंने आपको पिछले क्लास में पढ़ाया था ना आई साउंड. आई साउंड में हम लोग क्या क्या यूज़ करते हैं. आई को आई एन के साथ, आई जी के साथ, आई पी के साथ, है ना. तो इसमें किस चीज़ का यूज़ हुआ है. आई एन. ओके, min, in, thin, in, pin, in, and bin, in and pin also. ठीक है. Okay, Tim has a fig. He wears a wig that looks quite big. He is sitting on a twig. अब इसमें किस चीज़ का यूज़ हुआ है. इस पैरा में, इस पैरा में हुआ है आई जी का यूज़. ओके, फिग आई जी का यूज़ हुआ. ही वियर्स अ विग. आई जी है ना. दैट लुक्स क्वाइट बिग. आई जी. ही इज सिटिंग ऑन अ ट्विग. अगेन आई जी. ठीक है. तो इस पैरा में आई जी का यूज़ हुआ है. ओके, मिनी टेक अ सिप विथ हर लिप्स. शी हैज़ अ टॉय शिप एंड वियर्स अ बिब. ओके, अब यहाँ पे किस चीज़ का यूज हुआ है. इसमें आई पी. अगेन आई ऑलरेडी टॉट यू इन प्रीवियस क्लास आई साउंड, है ना. आई साउंड अभी मैंने इससे पहले भी बताया आपको कि आई साउंड में क्या क्या यूज होता है. आई एन, आई जी, आई पी. ओके, तो आपको you have to practice, you have to read this and speak to yourself so you can better understand. Okay बच्चों. Okay, now अब next worksheet. Okay, write 3 letter words of each family. आपको इन दोनों को देख रहे हैं आप, आई जी और आई एन. ओके, तो इन दोनों में से आपको जैसे आई जी तो आपको 3 ऐसे लेटर्स लिखने हैं, वर्ड्स लिखने हैं जिसमें आई जी आता होगा. तो आप इसकी हेल्प ले सकते हैं. आई जी, फिग, एफ आई जी. इसमें आई जी का यूज हुआ है. सो आई जी, एफ आई जी. ओके, एफ आई जी. नाउ इट इज योर क्लास वर्क. ठीक है, एफ आई जी. फिर ये ले सकते हैं विग. अगेन डब्ल्यू आई जी. बिग, बी आई जी. तो अब इसमें लिखेंगे डी आई जी, dig. Okay, fig, wig, big, dig. Okay, and now this is your homework. Okay, इसको आपको खुद से करना है. आई एन. ओके, आई एन ऐसे वर्ड्स लिखने हैं जिसमें आई एन आता हो. ओके, ओके, ओके. Now next, look at the pictures and complete the words. Okay, look at the pictures and complete the words. जैसे ये क्या है, निब. तो यहाँ क्या होगा, एन. ओके, एन, एन आई बी, निब. एफ आई जी, फिग. This is also your homework. Okay, do it and pick the click and send it to my school WhatsApp number. Okay, okay. Now open your copy and okay,
Previous time we wrote to QR. Okay, until today we will write ST. Okay, now mention the date. Or write S. Okay, S. This is your classwork. Okay, S. Start with there and turn S. S for ship. Say S for ship. S for ship. S for ship. Okay, this is your classwork. T. T. This is also your classwork. T for train. T for train. से उठाएंगे ऊपर straight and curve. T. T for train. Okay, T for train. Now this is your homework. S T. ओके, ST. आप इन मम्मा पापा की हेल्प ले सकते हो. ओके ओके ओके, आप अपनी मम्मा पापा की हेल्प से भी लिख सकते हो, बट यू हैव टू डू द प्रैक्टिस ऑफ राइटिंग. ओके, सो वी विल मीट इन नेक्स्ट क्लास. थैंक यू.